الحمد لله وكفى وسلامنا على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم قرة عين في الصلاة أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم مصلیان کرام اور عزیز بزرگوں, اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو پیدا کیا اور اس کائنات کو پیدا کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں بے شمار مخلوقات پیدا کی. ہمیں اور آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا اور حکم دیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ میں نے انسانوں اور جناتوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیے. اگر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائے تو دنیا کی تمام چیزیں انسان کی خدمت میں لگ جائیں گی, اور یہی قانون ہے. اگر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی حقیقی عبادت کرنے لگے اور صحیح طور پر بندگی کرنے لگے تو دنیا کی تمام چیزیں انسان کی خدمت کرنے لگے. انسان کی زندگی آسانی سے بسر ہونے لگے گی. یہ اس وقت ہوگا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں انسان کما حق ہو لگ جائے. اگر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی سے دور ہونے لگے, اللہ کے حقوق میں کوتاہی کرنے لگے, صحیح طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی نہ کرے تو دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے گا. صحیح طور پر دنیا کا نظام چل ہی نہیں سکتا. ایک حدیث میں آتا ہے کہ یہ دنیا اس وقت تک باقی رہے گی جب اس دنیا میں کوئی ایک اللہ کرنے والا موجود ہوگا. تو ہمیں اس بات سے بھی پتہ چلتا ہے دنیا کا نظام اگر درست چلانا ہو, اگر صحیح طور پر ہمیں زندگی گزارنی ہو, ہم یہ چاہتے ہو کہ ہم آسانی کے ساتھ زندگی گزار سکے, راحت و آرام والی زندگی ہم گزار سکے, تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی صحیح طور پر کرنا ہوگا. اس کے بغیر انسان کے دل میں کبھی سکون پیدا نہیں ہو سکتا. فرمایا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب کہ دلوں کا سکون اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادتوں میں ہے. ایک حدیث میں آتا ہے ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ کہ اس دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا اور تم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کے لیے پیدا کیا. اور یہی قانون ہے کہ اگر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے لگے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے لگے تو دنیا کی تمام چیزیں اللہ انسان کی خدمت کرنے لگے. شیخ سعدی نے ایک واقعہ لکھا ہے, اگرچہ یہ واقعہ ہمارے دل و دماغ میں نہیں آتا لیکن ایسے واقعات جس سے حلال و حرام اور جائز و ناجائز ثابت نہ ہوتا ہو تو ایسے واقعات کو ہم سن سکتے ہیں اور ایسے واقعات سے ہم صرف عبرت حاصل کر سکتے ہیں.
इसकी तह में उतरना कोई जरूरी नहीं है। तो वाकया मनकूल है कि एक शख्स था, शेर पर बैठा सवारी कर रहा था, और जब उसको दाएं मुड़ना होता तो शेर का कान पकड़ता और उसको दाएं करता, और जब उसको बाएं मुड़ना होता तो शेर का कान पकड़ता और शेर को बाएं की तरफ मोड़ देता। लोग ये हैरत से देख रहे हैं कि एक इंसान एक शेर की सवारी कर रहा है। तो उस शख्स ने कहा कि लोगों, तुम मुझको हैरत से देखते हो, तुम ताज्जुब करते हो कि मैं शेर पर सवारी कर रहा हूं। मैं तुमको एक बात कहता हूं, तुम उसको गौर से सुन लो। अगर तुम दिलो जान से, अगर तुम हकीकी मानों में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने लगोगे तो दुनिया की तमाम चीजें तुम्हारी खिदमत करने लगेगी। तो फरमाया इन दुनिया खुलिकत लकुम व इन्नकुम खुलिकतुम लिल आखिरा, कि दुनिया को तुम्हारे लिए पैदा किया और तुमको अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरत के लिए पैदा किया। मैंने आप लोगों के सामने एक आयत करीमा पढ़ी, वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान और जिन्नात को महज अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। हम ये आयत जब सुनते हैं, इसके तराजिम में गौर करते हैं, तो हमें बात समझ में आती है और हमारे जहन में एक इश्काल होता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किया है, अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, तो दुनिया के अंदर हमारे साथ तो दूसरी भी बहुत सी चीजें लगी हुई है जो जिंदगी गुजारने का जरिया है। अगर इंसान शादीशुदा है तो बीवी का खर्चा, अपने बच्चों का खर्चा, और दुनिया में बहुत सारी चीजें ऐसी है जिसके बगैर इंसान का रहना मुश्किल है। अगर उसके कपड़े फटे पुराने हो जाते हैं तो कपड़े खरीदने का खर्चा, अगर उसको भूख लगती है तो खाने का खर्चा, तो ये सब चीजें इंसान के साथ लगी हुई है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी भी रहनुमाई फरमाई। सूरह जुमा में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया फ़ैदा कुदियतिस सलात फंतशिरु फिल अर्ध, जब तुम अपनी नमाजों को पूरा कर लो, जब तुम अपनी इबादतों को पूरा कर लो तो जमीन में फैल जाओ। फंतशिरु फिल अर्ध वबतगु मिन रिज़्क़िल्लाह, और अल्लाह तबारक व तआला का रिज़्क़ को तलाश करो। तो जहां अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अपने इबादत के लिए पैदा किया है, वही अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदगी के गुजारने का तरीका भी बतलाया कि सिर्फ मेरी इबादत ही मकसूद नहीं है बल्कि इबादत के साथ इस जिंदगी को कैसे गुजारना है उसका तरीका भी अल्लाह तबारक व तआला ने बतलाया कि कस्ब हलाल करे, हराम की चीजों से रुक जाए, मुआशरे में अखलाक के साथ पेश आए। अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदगी के हर शोबे में रहनुमाई फरमाई है, लेकिन आज मुआशरे में देखा जा रहा है कि इंसान बहुत परेशान है। इंसान क्या दुनिया के अंदर तमाम मुसलमान परेशान हाल है, हर तरफ से मुसलमानों पर परेशानियां थोपी जा रही है, लादी जा रही है। मुसलमानों को किस तरीके से परेशान किया जाए इसकी साजिशें की जा रही है। इसकी बुनियादी वजह में हम जब गौर करते हैं तो हमें बुनियादी वजह यही मालूम होती है कि अल्लाह तबारक व तआला से हम दूर हो गए, अल्लाह तबारक व तआला से हम कोसों दूर हो गए हैं। और अल्लाह तबारक व तआला के कुर्बत का सबसे बेहतरीन जरिया वो है नमाज। अगर हम दूसरी तमाम चीजें कर रहे हैं, अखलाकियात में हम 100% है, मुआमलात में हम 100% है, मुआशरत में हम 100% है,
लेकिन अल्लाह तबारक ताला के दर पर हमारी पेशानी झुकती नहीं है। अल्लाह तबारक ताला के दर पर आकर हम पांच वक्त की नमाजें अदा नहीं करते हैं तो ये हमारे ईमान की अलामत नहीं है कि हमारे अखलाक अच्छे हैं, ये हमारे ईमान की अलामत हो। हमारी मुआशरत अच्छी है, ये हमारे ईमान की अलामत हो। हमारे अखलाक अच्छे हो, ये हमारे ईमान की अलामत हो। ये ईमान की अलामत हो ही नहीं सकती जब तक के इंसान की पेशानी अल्लाह तबारक व तआला के दर पर न झुके। क्योंकि नमाज ही एक ऐसी चीज है जो अल्लाह तबारक व तआला की कुर्बत का सबसे अहम और बेहतरीन जरिया है। हम अल्लाह तबारक व तआला की कुर्बत के इसी जरिए से दूर हो गए तो ये हालात और परेशानियां हम पर आई है। अगर हम पांच वक्त अल्लाह तबारक व तआला के दर पर आकर अपनी पेशानी को झुकाते तो ये परेशानियां और मुसीबतें हम पर आज नहीं आती। आज देखा यह जा रहा है जब कोई मुसीबत हम पर आती है तो ये पेशानी अल्लाह तबारक व तआला के दर पर झुकने की बजाय गैरों के दर पर झुक रही है। हम मजारों में जाकर सजदे कर लेते हैं कि मजारों से हमें बच्चा मिल सकता है, मजारों से हमारी मुरादें मिल सकती है। ये हमारा ज़हन और अकीदा बन चुका है। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं तमाम चीजों का हल नमाज में मौजूद है। आज हमारी खानदान में, हमारे घर में अगर कोई बीमार पड़ता है तो सबसे पहले हम कहां जाते हैं? महल्ले का जो क्लिनिक होगा, जो छोटा दवा खाना होगा, हम उसमें जाएंगे। अगर वहां फर्क नहीं पड़ता है तो हमारे गांव के बड़े अस्पतालों में हम जाते हैं। वहां भी अगर कोई फर्क नहीं पड़ता है और इलाज के लिए वहां के डॉक्टर मना कर देते हैं तो हम धुनिया और नासिक और बॉम्बे का रुख करते हैं। वहां से अगर कोई जवाब मिल जाता है कि हमारे पास में मरीज नहीं है, उसके बाद हम मस्जिद में आते हैं और नमाज के बाद इमाम साहब से दरख्वास्त करते हैं कि मेरे घर में फुला शख्स बीमार है, मेरा बेटा बीमार है, मेरे वालिद बीमार है, आप दुआ कर दीजिए। हालांकि हमारा ये काम ये होना चाहिए था अगर कोई छोटी मुसीबत आए, हमारे घर में कोई बीमार हो जाए तो सबसे पहले हम अल्लाह के लिए सदका निकाले, अल्लाह की राह में सदका निकाले, उसके बाद दो रकात नमाज पढ़े, इस पेशानी को अल्लाह के दर पर हम झुका दे, इस पेशानी को अल्लाह के सर अल्लाह के दर पर हम ला कर टेक दे और अपनी हाजतें रखे कि अल्लाह देने वाली जात सिर्फ आपकी है, तमाम मुसीबतों का हल आपकी नमाज में है, तमाम परेशानियों का हल आपके दर पर है। आज हमने अपनी पेशानी को आपके दर पर रख दिया है, हमारी पेशानियों को हल कर दीजिए, हमारी मुसीबतों को दूर कर दीजिए। लेकिन हम अल्लाह तबारक व तआला के दर पर अपनी पेशानी को टेकने की बजाय दूसरों का दर पर जाकर अपनी मुसीबतों का हल तलाश कर रहे हैं। आज ये हो रहा है, हालांकि हमारा काम ये होना चाहिए था सबसे पहले हम अल्लाह के दर पर आए। मैं ये नहीं कहता कि कोई इलाज कराना और किसी दूसरे के पास जाकर मदद हासिल करना ये गलत बात है, बिल्कुल सही बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपना इलाज करवाया है, लेकिन उससे पहले अल्लाह तबारक व तआला की जात के सामने आए, अल्लाह तबारक व तआला के दर पर आए, दो रकात नमाज पढ़ी, अल्लाह तबारक व तआला से मांगा कि अल्लाह अपनी परेशानियों को मैं आपके सामने रखता हूँ, मेरी परेशानियों को दूर कर दीजिए। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला की जात पर तवक्कुल पे 100% भरोसा रखने के साथ इलाज करवाया है। लेकिन हमारे ये हाल है, हम बजाय अल्लाह के दर पर आने के दूसरों के पास सीधा चले जाते हैं और अल्लाह तबारक व तआला के सामने अपनी हाजतें नहीं रखते। हमारा अकीदा डॉक्टरों और गोलियों पर हो गया है, हकीमों पर हो गया है। हालांकि हमारा अकीदा ये होना चाहिए था कि हम अल्लाह तबारक व तआला के पास सबसे पहले आए, उसके बाद हम किसी मुआलिज के पास और किसी तबीब और हकीम के पास जाए। आज मुसीबतें जो आई है,
वो सिर्फ और सिर्फ नमाज से दूरी की वजह से आई है। अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम परेशानियों का हल नमाज में रखा है और हम अपना हल ढूंढने के लिए दूसरों के दर पर जा रहे हैं। ये पेशानी अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ अपने सामने झुकने के लिए बनाई थी और ये पेशानियां अल्लाह हमें माफ करे दूसरों के दर पर जाकर झुक रही है। और झुकने का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि हम जाकर उसके अपने पेशानी को उनके पैरों पर टेक दे या किसी मजारे पर टेक दे, बल्कि इस पेशानी के झुकने का मतलब यह भी है कि हमारा अकीदा और हमारा जहन ऐसा बन जाए कि मुसीबतों का हल फुला शख्स के पास मिल सकता है, फुला मजार पर मिल सकता है, फुला बावा दे सकता है। यह भी शिर्क की किस्म है। हम ये सिर्फ समझते हैं कि हमारी पेशानी तो सिर्फ अल्लाह के सामने झुकती है, मस्जिदों में आकर झुकती है, हम किसी के सामने अपनी पेशानी नहीं टेकते। ये बात हमारे जहन में जो आती है बिल्कुल गलत है। अगर हम हमारे जहन में बन जाए और हमारा अकीदा ये बन जाए कि फुला शख्स कोई काम कर सकता है, फुला बाबा हमें बच्चा दे सकता है, फुला मजार पर जाने की वजह से हमारी माल और दौलत में इजाफा हो सकता है, तो ये भी शिर्क है। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया शिर्क ऐसा गुनाह है जो कभी माफ नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला अगर कोई जिना कर ले, अल्लाह तबारक ताला उसको माफ फरमा देंगे। अगर कोई अखलाकियात से गिरा हुआ है, अगर ना जाने में कोई झगड़ा हो जाए, किसी को गाली दे दे, नमाज छोड़ दे, रोजा ना रखे, तो अल्लाह तबारक ताला ने तमाम चीजों की तलाफी रखी है, लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया ये शिर्क ऐसा गुनाह है जो कभी माफ नहीं होगा। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जो दुनिया में भेजा है वो महज अपनी इबादत के लिए भेजा है। अगर अपनी इबादत के साथ साथ कोई शख्स दूसरे को शरीक करता है और ये गुमान और उसका जहन या और ये अकीदा उसका ये बन जाता है कि अल्लाह के जात के अलावा कोई दूसरी जात भी देने वाली है, तो ये शिर्क है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अक्ल दी है और अक्ल में भी अक्ल सलीम से अल्लाह तबारक व तआला ने नवाजा है। अगर इस दुनिया में कोई जात अल्लाह तबारक व तआला के अल्लाह तबारक व तआला के अलावा देने वाली होती तो क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी रहनुमाई नहीं फरमाते? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत आने तक जितनी भी चीजें तमाम चीजों की रहनुमाई फरमाई है। अगर अल्लाह के जात के अलावा कोई जात देने वाली होती नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर इसकी रहनुमाई फरमाते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उससे मांगते कि अल्लाह की जात के अलावा ये जात देती है, मैं भी इससे मांगता हूं, ऐ लोगों तुम भी मांगना। लेकिन पूरी हदीस के जखीरे में ये बात नहीं मिलती कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की जात के अलावा रहनुमाई फरमाई हो कि तुम इससे भी मांगना। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में 5 घंटा कड़ी धूप में खड़े होकर अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाया है और अल्लाह तबारक व तआला से मांगा है। तो क्या अल्लाह तबारक व तआला की जात के अलावा कोई जात देने वाली हो सकती है? बिल्कुल नहीं हो सकती। हम अपनी हाजतों को अल्लाह तबारक व तआला के सामने लेकर तो आए, आज जरूरत है कि हम अपनी पेशानी को अल्लाह तबारक व तआला के सामने टिकाए और अपनी हाजतों को अल्लाह तबारक व तआला के सामने रखे। तमाम हाजतें पूरी हो जाएगी, तमाम जरूरतें पूरी हो जाएगी, तमाम परेशानियों और मुसीबतों का खात्मा हो जाएगा। लेकिन जरूरत है इस बात की कि हम अपनी पेशानी को अल्लाह तबारक व तआला के दर पर लाए और अल्लाह तबारक व तआला के दर पर झुका दें। आज हम नमाजों से दूर हो गए, हमने नमाजों को छोड़ दिया तो तमाम परेशानियां हम पर मुसल्लत हो गई। जुमा के रोज ये मस्जिदें क्यों भर जाती है? आम वक्त में सिर्फ 1 या 2 सफ होती है,
हम ये गौर करें, अरे जो चीज हमें बिस्तर से अल्लाह के दर पर ना ला सके, वो जहन हमें कब्र से जन्नत तक किस तरह के से ले जाएगा। हम ये गौर करें, अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज है, हम अल्लाह तबारक व तआला से माफी मांगे। और जो शख्स नमाज पढ़ता है उसमें भी कोताही ना करे। आज देखा यह जा रहा है, नमाजें तो पढ़ लेते हैं लेकिन हमारा जहन कहीं और होता है। हम अपने दिल से पूछे कि हमारे साथ ऐसा होता है कि नहीं होता। हालांकि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की ऐसी नमाजें थी। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आता है कि जब आप नमाज पढ़ते थे तो ऐसा महसूस होता था कि एक लकड़ी गड़ी हुई हो, बिल्कुल हरकत नहीं, सारा का सारा जहन और सारी की सारा पूरा का पूरा जिस्म अल्लाह तबारक व तआला की हमातन मशगूल, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ हमातन मशगूल होता था। जो मालूम होता था कि एक लकड़ी जमीन में गड़ी हुई है। हजरत जुबैर रज़ियल्लाहु ताला के बारे में आता है कि अब जब नमाज पढ़ते थे तो इस तरीके से खड़े होते थे कि बदन में जर्रा बराबर हरकत नहीं होती थी, और चिड़िया आग पर आकर बैठ जाती थी और ये समझती थी कि कोई बेजान चीज गड़ी हुई है। आपके बारे में आता है कि एक मरतबा नमाज पढ़ रहे थे और अपने किसी बाग का ख्याल आ गया कि मेरा खुला बाग है। नमाज के बाद आपने उस बाग को सदका कर दिया और फरमाया कि इस बाग की वजह से नमाज में अल्लाह तबारक व तआला के अलावा दूसरा ख्याल आया है। ये नमाजें हुआ करती थी, और आज हमारी नमाजों का ये हाल है। मेरे किसी दोस्त ने मुझे ये वाकया सुनाया था कि फुला देहात में अपने गांव से जमात गई। जमात का एक साथी नमाज के बाद खड़ा होकर ऐलान करने लगा, नमाज खत्म नहीं हुई बल्कि सलाम से पहले वो साथी खड़ा हो गया, और ये उसका एक मान था कि इमाम ने सलाम कर दिया है। अब वो साथी खड़ा हो गया और ऐलान किया कि नमाज के बाद तशरीफ रखिए, इंशाल्लाह दीन की बात होगी। अब जब इमाम साहब ने ये सुना तो इमाम साहब को ऐसा लगा कि मैंने सलाम कर दिया है तो दुआ के लिए हाथ उठा दिया। तो हमारी नमाजों का ये हाल है, हम इतनी बेनिहानी से नमाज पढ़ते हैं। और एक वाक्य और सुनाया, अब अल्लाह जाने वो फर्जी है हकीकी, के नमाज के बाद मुसल्लियों में इख्तलाफ हो गया कि इमाम साहब ने 2 रकात पढ़ाई है 3 रकात पढ़ाई है, मगरिब की नमाज थी। यही इख्तलाफ चल रहा था तो एक शख्स खड़ा हुआ और पूरे दावे के साथ कहने लगा कि इमाम साहब ने 2 ही रकात पढ़ाई है और मैं इस बात का दावा करता हूं। लोगों ने पूछा कि आप दावे के साथ कैसे कह सकते हैं कि इमाम साहब ने 2 ही रकात पढ़ाई। तो कहने लगा कि मैं दिन भर काम करता हूं, एक ताजिर किस्म का आदमी हूं, और मैं जब घर लौटने लगता हूं तो मगरिब की नमाज इस मस्जिद में पढ़ता हूं, और नमाज के दौरान पूरे दिन भर का मेरा हिसाब किताब हो जाता है, लेकिन आज मेरा हिसाब किताब आधा ही हुआ है। तो इससे मालूम चलता है कि इमाम साहब ने 2 ही रकात पढ़ाई। तो हमारी नमाजों का ये हाल है, अल्लाह हमें माफ करे। हम जब नमाज पढ़ रहे हैं तो हमारा ज़हन और हमारा पूरा का पूरा ध्यान अल्लाह तबारक व तआला की तरफ हो, तभी अल्लाह तबारक व तआला की मदद हमारे साथ शामिल हाल होगी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला के बारे में आता है, जब आपको खंजर मारा गया जिसकी वजह से आपकी शहादत हुई, तो इस दौरान शहादत से पहले आपके बदन से बहुत ज्यादा खून बहता था और बेहोशी तारी हो जाती थी। आपने ताकीद की थी कि नमाज के वक्त मुझे उठा दिया करना,
तो जब भी नमाज का वक्त आता, खादिम आपको उठाते, कहते कि नमाज पढ़िए, नमाज का वक्त आ चुका है, तो कहते जी हाँ जरूर जरूर मैं तो नमाज पढ़ूंगा, और फरमाते ला हज़ फिल इस्लाम लिमन ला सलात लहू, के उस शख्स का दीन में कोई हिस्सा हो ही नहीं सकता जिसके लिए नमाज ना हो। तो आज हमारी और आपकी जरूरत है कि हम अपनी तमाम परेशानियों का हल नमाज में ढूंढे। नमाज में अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम परेशानियों का हल रख दिया है, लेकिन आज हम नमाज से दूर हो गए, अल्लाह तबारक व तआला के सामने आने से हम दूर हो गए, तो ये तमाम मुसीबतें हमारे ऊपर आई है। हम तौबा करें। अगर कोई शख्स किसी से नाराज होता है तो उस शख्स को कहता है कि मैं तुझसे नाराज हूं, तेरे कदम मेरे घर में ना पड़े, मैं तुझको मेरे घर में दाखिल होने की इजाजत नहीं देता इसलिए कि मैं तुझसे नाराज हूं। तो आज हम अपने दिल से पूछें कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज है, ये इस बात की दलील ये है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने हमारे और आपके कदम अपने दर पर आने नहीं देता, अपने दर पर लाने नहीं देता कि मैं तुमसे नाराज हूं, मेरे घर में तुमको आने की इजाजत नहीं है। तो सबसे पहले हम अल्लाह तबारक व तआला से माफी मांगे, दो रकात नमाज पढ़े, सलातुत तौबा पढ़े, उसके बाद हम अल्लाह तबारक व तआला से रुजू हो, ए अल्लाह आज तक जितनी कोताहियां हो गई आप हमें माफ कर दीजिए, आज के बाद जो कुछ परेशानियां होंगी, जो कुछ मुसीबतें आएंगी, सबसे पहले अगर हम उसका हल तलाश करेंगे तो आपकी नमाज के जरिए से तलाश करेंगे, पांच वक्त तक आपके दर पर आएंगे और अपनी पेशानी टेकेंगे और तमाम हाजतें सिर्फ और सिर्फ आपके सामने रखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे इसका खातिर खा फायदा होगा, हम अपनी जिंदगी में इसका फायदा अपनी आंखों से देखेंगे। जब हम अपनी पेशानियों को अल्लाह के दर के सामने टेक देंगे तो तमाम मुसीबतें हमसे जाने लगेगी, तमाम मुसीबतों का हल नमाज में मौजूद है। एक रिवायत में आता है कि हजरत जुंदुब बिन जुनादा, जिनका नाम हम हजरत अबू ज़र गिफारी से मशहूर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका हाथ पकड़ा और एक दरख्त सूखे दरख्त के पास ले गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सूखे दरख्त को पकड़ कर हिलाया तो तमाम दरख्त के पत्ते झड़ गए। फरमाया अबू ज़र तुमने क्या देखा? फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने देखा कि दरख्त के तमाम पत्ते झड़ गए। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स नमाज पढ़ता है तो जिस तरह इस दरख्त के पत्ते झड़ गए हैं तो नमाज पढ़ने की वजह से इस शख्स के बदन से इसी तरह गुनाह झड़ जाते हैं। तो आज जरूरत है इस बात की कि हम अपने आप को नमाज का आदि बनाएं, हम अपने आप को नमाज का पाबंद बना ले और पांचों वक्त की नमाज पढ़ने वाले बन जाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।